गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो अभी अभी मैं नींद से उठा हूँ। यू नो गाइस के तकरीबन 2 दिन से प्रॉपर नींद नहीं आ रही, पर खैर है, माइंड आज फ्रेश है। कल माइंड इतना फ्रेश नहीं था, सो कल मैंने व्लॉग भी नहीं, आज मैं व्लॉग भी कर रहा हूँ। तो राइट नाउ इट्स टाइम 12 o'clock और 12 हो रहे हैं सुबह में, और अभी भी मैसेजेस आ रहे हैं क्योंकि मैंने अभी मोबाइल में टर्न ऑन वाईफाई किए। इस कंबल गया है धोने के लिए, तो जैसे ही आता है इंशाल्लाह अज़ीज फिर अपन को वो सुकून वाली नींद आएगी जैसे अपन करते हैं हमेशा एज ऑलवेज। तो नाउ आई हैव टू एडिट माई वर्क, थोड़ा सा पीछे प्रोजेक्ट रहता है तो उसको कवर करना है। ओके गाइस, ये है हमारे सिंधियों का नाश्ता। इसको पीने से हमारा दिमाग फ्रेश हो जाएगा। ये मैं पूरा वट्टा पी जाऊंगा। गुड मॉर्निंग बाबा। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। बाबा आप हमेशा सुबह सवेर क्यों उठते हो जल्दी जल्दी? सवेर हमारे की आदत है 6 बजे उठने की। वाह वाह वाह। मैं 6 बजे उठता हूँ और नमाज पढ़ता हूँ। ओके ओके। ये है मेरा प्यारा सा 20 सेटअप। वो या मैं खाता हूँ या मैं पीता हूँ या मैं एडिट करता हूँ, और ये या मैं चेंज करता हूँ। ये मेरा ही रूम है भाई। जो कल जो व्लॉग आया था वो मेरे छोटे भाई ने बनाया था। यू गाइस नो के कितना, मतलब मैं अभी भी उसकी एडिट ही कर रहा हूँ। हम दोनों बहुत ही हंस रहे थे जैसे वो फंबल कर रहा था और मतलब एनीथिंग है, मतलब बहुत अच्छा था व्लॉग। मुझे तो बहुत अच्छा लगा और मैं ही एडिट कर रहा हूँ क्योंकि उसको एडिट नहीं आता। एडिट में और ये करते हैं, ही इज स्टिल वर्किंग ऑन इट। अभी ये सीख रहा है, मैं इसको गाइड करता आ रहा हूँ, पर ये अभी भी थोड़ा टाइम दे तो मेरी हेल्प हो जाएगी भाई। मेरे पेपर चल रहे हैं, कल पेपर हाँ, तो 10-15 दिन के लिए इस भाई को छोड़ देते। भाई जो तुझे करना है तू जाके कर। और इधर मुझे एक अच्छा सा फैन मिला और आई रियली रिस्पेक्ट माई फैंस। ओके गाइज, आई जस्ट चेंज माई शर्ट। व्लॉग एडिट करने में बहुत टाइम लग गया, सो नाउ आई हैव टू गो। वो ये दिस लुक्स गुड। ही डिड वेल जॉब क्योंकि कल इसने व्लॉग अच्छा बनाया है। नाइस ब्रो, नाइस। मेरे शागिर्द सीख गया है तू। गुड गुड। यू बोट दिस फ्रॉम मी? या Oh, thank you. Oh my God, guys! Finally हमारा ऑयल आ चुका है। Someone suggest me on Instagram, मेरी अच्छी खासी दोस्त थी, मुझे सजेस्ट किया कि ये ऑयल यूज करो ताकि आपके जो बाल हैं वो थोड़े रफ हो चुके हैं। It will be good। और खैर एक्सपीरियंस करके देखते हैं। और राइट नाउ वी हैव टू मूव। तो अभी मैं जा रहा हूँ अपने दोस्त के पास क्योंकि घर बैठे बैठे थोड़ा रिफ्रेश भी नहीं हो रहा था, तो मैंने सोचा कि अपने माइंड को किया जाए रिफ्रेश। सो नाउ आई एम गोइंग टू माई फ्रेंड मिस्टर शेख साहब। उधर जा रहे हैं। ओके गाइस, तो शेख भाई के पास आए थे। शेख भाई तो घर है ही नहीं, पर अकेले में घूमने में मज़ा नहीं आता, इसलिए मैंने अपने दोस्त की कंपनी चाहिए, तो ही वॉज नॉट प्रेजेंट। खैर नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह। सर्दियों में शाम के टाइम में अगर आपको फुर्सत मिलती है तो यू गाइस कैन एंजॉय विथ योर फ्रेंड्स। अगर मेरी तरह आप अकेले हैं तो खैर कोई बात नहीं है, अकेले भी आप एंजॉय कर सकते हैं जैसे मैं घूम रहा हूँ, और ऐसे आप लोग भी कर सकते हैं। सो वाह ऐसे लोग भी हैं, कमेंट करते भी। टू बी ऑनेस्ट बहुत कॉन्फिडेंस चाहिए होता है ब्लॉग करने में, क्योंकि बहुत लोग होते हैं ऐसे जो आपको कमेंट करते देखते हैं और ऐसे, पर खा तो नहीं जाएंगे ना। गाड़ियाँ और इस साइड से भी गाड़ियाँ। ओह माय गॉड, जंप। और फिर ओके टैग गाइस, तो इस साइड से भी आप जस्ट रिलैक्स एंड फील द मोमेंट वेयर वी आर। ऑलराइट गाइस, तो अभी मैंने अपनी कैमरा रख दी है एक पौधे के ऊपर। सो काइंड ऑफ इट्स लुक्स गुड, क्योंकि अभी जुगाड़ तो अपने को करना है, तो इसलिए मैंने इधर कैमरा रख दी। पर कहीं भी रिसेंटली मैसेजेस आ रहे हैं कि भट्टी भाई आप अपना फोकस नहीं कर रहे हैं वीडियो एडिटिंग के हवाले से, ये वो आप करते ही जा रहे हो। तो यही फार्मूला चल रहा है अभी कि आप लोगों को खाली अपडेट करना है डे बाय डे, मतलब
पोस्टिंग करनी है। नहीं सोचो कि आपके पास कुछ एडिट करना है, कुछ बस फेंको। तुम कोई चीज़ हो जो तुम्हें लोग देख रहे हैं। ये देखो कैसा ब्यूटीफुल सनसेट आ रहा है। वन वे से नहीं आना चाहिए। मैं भी वन वे आया था पर पैदल था। थैंक यू। तो भाई हमारे शेख भाई आ गए हैं वापसी से। मैंने सोचा इनसे चाय पियेंगे। शेख साहब चाय पिलाओगे? तुम्हारी याद आ रही थी। हाँ ओके गाइस, अभी हम निकल रहे हैं कॉफ़ी के लिए क्योंकि मेरा दिल कर रहा था कॉफ़ी पीने का। सो शेख साहब पेट्रोल डलवाएंगे अपनी बाइक में। और बाइक में जो चीज़ घूमने में मज़ा है, आई थिंक गाड़ी में भी इतना मज़ा नहीं है। अभी मैं सोच रहा हूँ कि मोटो व्लॉग्स करेंगे इंशाल्लाह। तो मोटो व्लॉग्स में ये होगा कि अपन बाइक चलाते हुए घूमते रहेंगे, कहाँ भी जाना होगा बाइक पे ही जाएंगे। तो पहला मेरा गोल है बाइक लेना, और अपने पैसों से लेना या फिर किससे उगाड़ी करके लेना। शेख भाई कितने का पेट्रोल डलवा रहा है? 500 का। हाँ बेचारे थके हुए हैं। अभी हम मोटो व्लॉग कर रहे हैं अपना जुगाड़ करते हुए। आवाज आ रही है तुझे? ओह माय गॉड भाई, कैमरा में थोड़ी देखना है तुझे। नहीं देखना चाहिए ना, तुझे देखना है आगे के बाइक कैसे ख्याल से भाई, ऐसे ना फ्री में टोबू कर दे मुझे। अब आप सोचो कि हम बाइक गाड़ी ले आते हाँ तो हमें यहाँ तक पहुँचने में 1 घंटा लग जाता। हाँ ये तो तेरी बात ठीक है। ये हमारी बाइक है जो इज्जत से हमें 5 मिनट में हमें हर जगह पहुँचा रही है। हाँ। और पेट्रोल का भी हल्का फुल्का खर्चा है, जाहिर बात है हम बजट को भी अपना ख्याल में रखेंगे। क्योंकि महंगाई हो गई है। हाँ पेट्रोल, आपको पेट्रोल की कीमत का पता है, और पेट्रोल वाले भी आपको पता है कैसे जुगाड़ करते हैं। पेट्रोल महंगा, टमाटर महंगे। टमाटर मैं कह रहा हूँ एक दिन सोने की दुकान में मिलेंगे। क्या बोल रहा है शेख भाई? जाहिर बात है यार, हम पैसे, चीजें बढ़ी है। हाँ। और हम पैसे भी उतने दे रहे हैं उनके। हाँ। मगर हमें फिर भी 2 नंबर चीज दी जा रही है, ये क्या वजह है? बस यार ये कुछ भी है, अपना मुल्क चल रहा है तो अपने को क्या, अपने को तो सिर्फ पानी निकालना है। पानी पीना है, निकालना नहीं है। पानी पीना है। अभी के दौर में पानी पीना है, बाकी इंशाल्लाह आगे जाके निकालेंगे। पानी निकालने वाली बात अलग है, पानी पीने वाली बात अलग है। अच्छा आप गलत कह रहे हो। बड़ा उस्ताद है भाई तू शेख। जाहिर बात है ना, ये समझाना चाहिए बच्चों को। हम नहीं समझाएंगे कौन समझाएगा? कौन समझाएगा? ये हम आ गए ऑटोबान। ऑटोबान रोड, हैदराबाद की प्यारी सी लोकेशन ऑटोबान रोड। इधर ट्रैफिक भी होती है और अपना शॉपिंग का सारा सीन, ब्रांड्स वगैरह इधर होते हैं। और कुछ जुगाड़ी भी यहीं है, जाहिर की बात है। भाई कौन से जुगाड़ी? आधे ज़्यादा जुगाड़ी भी बैठे भाई। हाँ। ये नहीं आ गया दाऊद मॉल आ गया। ये वाला नहीं, अब आगे से यू टर्न लेना वो तो पता है तुम दाऊद वो मार्ट है। हाँ। दाऊद मॉल, दाऊद मार्ट, सॉरी। हाँ तो ये आप दाऊद मार्ट जा रहे हो क्यों? कॉफी पीने के लिए। अरे मतलब वही कॉफी। हाँ क्योंकि और नहीं मिलेगी ना लोकल शॉप में। नहीं क्यों नहीं मिलेगी, हर जगह चलो कहीं पे भी कॉफी नहीं मिलती। यहाँ कौन कह रहा है बॉलीवुड चलो? तो बॉलीवुड में इधर से यू टर्न। क्या कहता है? हाँ यू टर्न। क्या करे चले बॉलीवुड? हाँ। नहीं कैमरा भी अलाउ नहीं है। अरे हाँ कैमरा अलाउ नहीं है बॉलीवुड में। तो अब ख्याल से ऐसे ना टोबू हो जाए। अरे उस्ताद कराची का राइडर हूँ। हाँ कराची का तो राइडर है। आगे सीधा गाड़ी को पहले पार्क करेंगे, उसके बाद में तुझे अबे भाई क्या हो गया, ख्याल कर। हाँ इधर बहुत ही रफ एंड टफ बाइक चलाने वाले शेख भाई, कराची के राइडर। तो आपका माइंड क्या कह रहा है ये गोलगप्पे खाने का? नहीं मैं कुछ भी नहीं खाऊंगा, चाट भी नहीं खाऊंगा, मुझे कॉफ़ी पीनी है तो मैं कॉफ़ी के लिए इधर आया हूँ। जो बात है भाई, कॉफ़ी पिलाएगा तो ही सीन बनेगा। अबे इधर ही शॉप थी साइड पे, शायद अभी उस साइड पे हो गए। दिन हम सोच रहे कि सुबह से निकल के रात तक हैदराबाद का व्लॉग पूरे बना, मगर वो होगा 40 मिनट का लगभग। इंशाल्लाह कब करें? कितने सब्सक्राइबर के बाद ऐसा करें? मेरे ख्याल से ये मीटअप होने के बाद फिर करें। मीटअप होने के बाद ठीक है, ऐसे भी करते हैं। कॉफ़ी कहाँ चली गई? ये रही। अब देख कैसे डील करता है शेख भाई। जी शेख भाई, 1 कॉफ़ी। शेख भाई ये नहीं पूछेगा कि कॉफ़ी कितने की है? नहीं क्यों? ये छोटे लोगों की खासियत है। हाँ, मतलब तू बड़ा बॉन्ड है ना। ब्रांड हूँ साथ। ऐसा शेख द बिजनेसमैन।
खैर शेख भाई है। जाहिर बात है कॉफी पीनी है, उससे रेट पूछ के वो रेट उतने ही लेगा जितने भाई उसको हर ग्राहक के होंगे। मेरे से कोई थोड़ी कम। वैसे भाई कितने की कॉफी है? 100 रुपये। ओह माय गॉड। खैर मैं ही पैसे दूंगा, शेख भाई को चट्टी नहीं मारेंगे। नहीं है मेरे पास। तो है तो रहने दे, इंशाल्लाह काम आएंगे तुझे। चलो कुछ तो किसी दोस्त को ख्याल आ गया, नहीं तो हर दोस्त बोलता है अरे यार ये पैसे निकाल रहा है। अपने हो गया, अपने को पानी पीना है। अपने को क्या, अपने को तो पानी पीना है। शेख भाई कॉफ़ी आ चुकी है मेरी, और अभी तू क्या करेगा मुझे खुद को नहीं पता। अब तू क्या खाएगा? अभी मैं सोच रहा हूँ, मुझे बहुत ज़ोर से भूख लगी है क्योंकि मैंने सुबह से खाना नहीं खाया। सुबह से नहीं खाया? सही बोलियो। मैंने झूठ बोला है तुमसे? हाँ। पहली बात तो ये ठीक है। सारी बात है, खाना नहीं खाया, जब भी तो खाने जा रहा हूँ। खाया होता तेरे से। अच्छा तो खाने जा रहा है? हाँ मगर खाने ही जा रहा है ना। हाँ भाई। चल क्या खाएगा? देखते हैं भाई, कोई जो चीज़ अच्छी लगी या रोस्ट या फास्ट फूड का दीदार कर लेते हैं हम लोग। फास्ट फूड? हाँ। चल फास्ट फूड मैं ही खिलाता हूँ बस। अरे भट्टी भाई ऐसा आप नहीं बोलो। मेरी रात को नींद नहीं आएगी। आप अगर ऐसा बोलते तो फिर तो हम गए। नहीं चल ठीक है, तू खुद ही खाएगा। नहीं खाऊंगा, खिलाऊंगा, पर ये जो आप कह रहे हो ना नहीं पैसे मैं दूंगा, पता नहीं आज मेरे ख्याल से लॉटरी वोटरी निकली आपकी। लॉटरी। फिर के तू इधर ही आया? हाँ शेख भाई कासमाबाद में नहीं है मगर लतीफाबाद का मजा अलग है। अब तू बैठेगा कहाँ टोबू? सो गाइस रोड असल पे ये रोड पे है ना, कोई उठा के ना ले जाए। वाह यार। अब शेख मुझे भी भूख लग रही। तू रुक, हम मंगवाते हैं। बड़े मियाँ शेख जानी क्या हाल है? ठीक ठाक? किसके सब्सक्राइबर? ओ बड़े मियाँ। शेख भाई बात सुन, अपन को कोई ऐसा। तू रुक, मैं हूँ ना। क्या हूँ मैं? तू रुक, ब्रोस मंगवाता हूँ और बिरयानी मंगवा। अच्छा एक चिकन बिरयानी ले आओ, एक सिंगल। तो गाइस हमारी ये चीज़ें आ गई हैं। शेख भाई चलो भाई ये हो गया फिनिश, अब हम उठते हैं यहाँ। शेख भाई बिल तू भरेगा ना? सारी बातें मैं ही भर रहा हूँ। तो 420 का बट्टी ने चूना मारा मेरे को। होप यू गाइस एंजॉय दिस व्लॉग। और अभी खा पी के घर जा रहे हैं, शेख भाई भी मुझे घर छोड़ रहा है। सो राइट नाउ तकरीबन 8:30 हो गए और मैं भी जा रहा हूँ। अब कैमरा दूंगा मेरे चौकीदार को, उसके बाद अपन जाएंगे अपने घर सिस्टम टोबू। बाय बाय।